العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. عزیز طلبہ کرام، مغیبات کی دو صورتیں ہیں، ایک جن سے احکام، دوسرے جن سے اقوان. پھر اقوان کی بھی دو قسمیں ہیں، کونیات زمانی اور کونیات مکانی. پھر زمانی کونیات کی تین صورتیں ہیں، ماضی حال مستقبل. جہاں تک غیبی احکام کا تعلق ہے، ان کا کل علم انبیاء علیہم السلام کو عطا فرمایا گیا ہے اور ان کے جزئیات کی تفصیل اور ترتیب ازکیائے امت کرتے رہتے ہیں. البتہ مغیبات کونیہ کا کل علم حق تعالیٰ کے ساتھ مختص ہے. ہاں، جزئیات کونیہ کا علم حسب استعداد بندوں کو بھی عطا فرماتا رہتا ہے. بالخصوص آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا بڑا حصہ عطا ہوا ہے کہ جس کا اندازہ ہی نہیں کیا جا سکتا. اس آیت میں جن پانچ باتوں کا علم فرمایا گیا ہے، حدیث میں ان کو مفاتیح الغیب فرمایا گیا ہے. فی الحقیقت ان میں اقوان غیبیہ کی پانچ انواع کی طرف اشارہ ہے. بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ میں غیوب مکانیہ، اور مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا میں غیوب زمانیہ مستقبلہ، اور مَا فِي الْأَرْحَامِ میں غیوب کونیہ حالیہ، اور يُنَزِّلُ الْغَيْثِ میں غیوب کونیہ ماضیہ کی طرف اشارہ معلوم ہوتا ہے. کیونکہ بعض دفعہ بارش آتی معلوم ہوتی ہے، مگر کسی کو ٹھیک ٹھیک معلوم نہیں ہوتا کہ اس وقت اسی جگہ اتنی مقدار میں مسلسل یا غیر مسلسل بارش ہونی ہے. اسی طرح ماں کے پیٹ سے بچے کو لیے ماں پیٹ سے بچے کو لیے پھرتی ہے، مگر اسے خبر نہیں کہ پیٹ میں کیا چیز ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے. آئندہ واقعات پر انسان حاوی ہونا چاہتا ہے، مگر نہیں جانتا کہ کل میں خود کیا کام کروں گا. علم قطعی اور تفصیلی کی نفی مقصود ہے، ورنہ ظاہر ہے کہ اجمالی صورتوں میں کوئی نہ کوئی پروگرام تو اگلے زمانے کے لیے انسان رکھتا ہی ہے. اسی طرح ماں کے پیٹ کے سلسلے میں بھی آج کل ڈاکٹر بتاتے ہیں، لیکن وہ علم قطعی اور تفصیلی نہیں ہوتا ہے. میل اور فیمیل کی وضاحت علمی اور قطعی اور تفصیلی نہیں ہوتی ہے. جب انسان کو اپنے بارے میں کلی کل کی بھی حقیقی خبر نہیں ہو سکتی، تو کب کے متعلق تو اور بھی محال ہے. کیونکہ مکان وقت تو اس وقت بھی موجود ہے، اور بعض دفعہ مرنے والے کے مشابہ بھی آ چکی ہوتی ہے، مگر زمانے موت تو ہوا سے ظاہری سے بھی تمام تر مخفی اور مستور رہتا ہے. اس جہل و بیچارگی کے باوجود تعجب ہے کہ انسان دنیوی زندگی پر مفتون ہو کر خالق حقیقی اور اس دن کو بھول جائے جب پروردگار کی عدالت عالیہ میں کشاکش حاضر ہونا پڑے گا، اور قیامت کب آئے گی یقیناً آ کر رہے گی، مگر اس کا
मगर इसका नपातुला वक्त और ठीक तारीख की तायीन अल्लाह के इल्म में है। न मालूम यह कारखाना तोड़ फोड़ कर कब बराबर कर दिया जाए। आलात रसदिया से माहिरीन मौसमियात जो कुछ पेश गोइयाँ करते हैं या एक्सरे और दूसरी मशीनों से और अलामात की मदद से अगर डॉक्टर रिपोर्ट दे तो इसके मुनाफी नहीं हैं, क्योंकि वह इल्म बिलवास्ता है। यही हाल कशफ व करामात और मुअज्जज़ात का है कि वह बिज़ात उमूम नहीं है बल्कि बिलवास्ता है। नीज़ इल्म इलाही के इस बात में जो इल्म का मादा लाया गया है और मखलूक से इल्म की नफ़ी में दलालत का मादा लाया गया है ताकि मालूम हो जाए कि दिरायत अगरचे कसबी होती है मगर इल्म गैब कस्ब और सय से भी हासिल नहीं हो सकता। नीज़ इल्म साद को जुमले इस्मिया से और युनज़िलु और यालमु को जुमले फ़ैलिया से ताबीर किया गया। इसमें नुक्ता यह है कि क़यामत तो एक मुतय्यन हकीकत है जो अपने मुकर्रा वक्तों पर एक बार ज़ाहिर हो जाएगी, लेकिन बारिश और इस्तकरार हमल तो हमेशा होता ही रहता है और ये दोनों बातें वक्तन फ़ौक्तन मुतजद्दिद होती रहती है। इसलिए फ़ेले मुजारे से जो तजद्दुद पर दलालत करता है पेश किया गया है। नीज़ इल्मुस्सआ की तरह युनज़िलु में इल्म की सराहतन इस्नाद अल्लाह ताला की तरफ नहीं की गई। इसमें नुक्ता यह है कि ख़ुद बारिश बरसाने में बहुत से फ़वाइद व मुनाफ़े थे, उनकी अहमियत की तरफ इशारा करने के लिए यालमु तंजील के बजाय सिर्फ़ युनज़िलु फरमाया गया है। और मादा तकसीब व गदन में मुखातब की तख़सीस का नुक्ता यह है कि जब इंसान को ख़ुद अपना हाल मालूम नहीं हो सकता तो दूसरों का हाल क्या जान सकता है। इसी तरह बिअय अर्दिन तमूत में जगह की तख़सीस का नुक्ता यह है कि जब मरने की जगह का हाल मालूम नहीं है तो मौत के वक्त का हाल कैसे मालूम हो सकता है, क्योंकि जगह और मकान तो मौजूद भी है और वक्त तो अभी आया भी नहीं और मौजूद ही नहीं है। अलावाजी पहले जुमले में इख्तिसास को इल्मुल्बारी के इस बात से और अखीर जुमलों में इख्तिसास को इल्म मखलूक की नफ़ी से ताबीर करते हैं। नुक्ता यह है कि काम करना और मरना खुद अपने अहवाल है और अक्रब इलल इल्म है। बस जब अक्रब में सराहतन नफ़ी फरमा दी तो फिर दूसरों का हाल चूँकि बईद था इसलिए इसमें नफ़ी की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, इसका इम्कान था कि मखलूक पर कयास करके अल्लाह से भी इल्म की नफ़ी न समझी जाए, इसलिए सराहतन अल्लाह के लिए इनमें इस बात किया गया है। इन गुजारिशात से अंदाज़ा हो गया होगा कि इल्म गैब के मसले में गोगानियों ने जो खामखा हंगामा खड़ा कर रखा है वो क्या असलियत रखता है। इल्म गैब के सिलसिले में और इल्म गैब के मसले में गोगानियों ने जो खामखा हंगामा खड़ा कर रखा है वो क्या असलियत रखता है, समझने की कोशिश कीजिए अज़ीज़ तलबा। यकीनन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहकाम शरईयत के कुल्लियात व जुज़ियात का इल्म सारे आलम से ज़्यादा अता हुआ है और बहुत सी जुज़ियात कौनिया का इल्म भी आपको दिया गया है, लेकिन इसको सब तस्लीम करते हैं कि अल्लाह का इल्म ज़ाती है और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म अताई है। दूसरे अल्लाह का इल्म मुहीत है जिसमें इल्मुल अहकाम कुल्लियात जुज़ियात सब आ गए और इल्मुल अकवान खा मकानी हो या ज़मानी सब अल्लाह के साथ मुख्तस है, इनमें किसी का कुछ दखल नहीं, जैसा कि लफ्ज़ मफातीह में गौर करने से मालूम हो सकता है। इसके बाद तो ये हंगामा आरई निज़ाए लफ्ज़ी से ज़्यादा हैसियत नहीं रखती और फिर ये बात अलग रह जाती है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अवलवियत
इल्म अल अव्वलीन वल आखिरीन के बावजूद आलिम अल गैब कहा जा सकता है या नहीं। इंसाफ की आग से मुलाहजा फरमाने वालों से उम्मीद है कि अल्लाह की पूरी अजमत और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी मोहब्बत से सीने मामूर और ज़ुबानें शुक्रबार रखेंगे और ताबीर में पास अदब मलहूज़ रहेगा। हदीस शरीफ में आया है कि पांच चीज़ें मफातिहुल गैब हैं जिन्हें अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। क़ुरब क़यामत की अलामात करीबा व बईदा तो अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाई हैं, लेकिन नंबर एक क़यामत के वक़ूअ का यकीनी इल्म किसी को नहीं, न किसी फ़रिश्ते को और न किसी नबी मुरसल को। नंबर दो बारिश का मामला भी ऐसा ही है, आसार व अलामात से तखमीना तो अंदाज़ा तो लगाया जा सकता है मगर ये तखमीने कभी सही साबित होते हैं और कभी गलत, हत्ता के महकमे मौसमियात के ऐलानात भी बाज़ दफ़ा सही साबित नहीं होते, जिससे ये बात बिल्कुल वाज़ह है कि बारिश का सही और यकीनी इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। नंबर तीन रहम मादर में मशीनी ज़राए से जिन्सियत का नाक़िस अंदाज़ा तो शायद मुमकिन हो कि बच्चा है या बच्ची, लेकिन रहम मादर में नशोनुमा पाने वाला बच्चा नेक है या बदबخت है, शकी है या सईद है, नाक़िस होगा या कामिल होगा, खूब रूह होगा या बदशकल होगा वगैरह, इन बातों का इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। नंबर चार इंसान कल क्या करेगा, ख्वाह वो दीन का मामला हो या दुनिया का, आने वाले कल के बारे में किसी को कुछ यकीनी तौर पर मालूम नहीं कि कल का दिन आएगा या नहीं और वो कल क्या कुछ करेगा, ये सब पर्दे गैब में है। नंबर पाँच मौत कहाँ आएगी, घर में या घर से बाहर, अपने वतन में या दियार गैर में, जवानी में या बुढ़ापे में, किसी को कुछ भी मालूम नहीं है। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व बारक वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम, لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.